डे 70 आए हमारे पास आए एसएस का एक हैप्पीली चॉप्टर। मैंने बहुत तेज हवा गाड़ी की फैन में से खोल के चेक किया था तो फैन का इशू था। तो कस्टमर को बोल दिया नया फैन लगाने, तो नया फैन लेकर आ गया, फिट किया सब। एक बार थर्मल पेस्ट वगैरह भी अपने साइड से चेंज कर दिया मैंने, क्योंकि थोड़ा हीट हो रहा था। चालू करके चेक किया, लैपटॉप ऑल ओके था, कस्टमर को हैंड ओवर कर दिया।